हाँ तो दोस्तों, ये जो महिंद्रा का ट्यूब का बेयरिंग है, बॉल बेयरिंग, इसको निकालने का स्पेशल टूल देख लो। उसको कुछ इस तरह से फिट करना होता है, निकालो, और इस तरह से बिल्कुल आसानी से बाहर निकल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। देख लो, है ना, बिल्कुल आसान। देख लो, दिखाओ पूरा कूलर। देख लो दोस्तों, ये स्पेशल टूल है, ठीक है। इसकी सहायता से ट्यूब का ये बॉल बेयरिंग बिल्कुल इजी निकल जाता है, ठीक है।